लकड़ी की घिसाई के लिए या किसी भी तरह की पुट्टी की घिसाई के लिए आप ग्राइंडर का यूज कर रहे हैं या हाथ से काम कर रहे हैं, तो हाथ में समय ज्यादा खराब होता है, ग्राइंडर में थोड़ा सा डेंजर हो जाता है। तो इसलिए हम इन दोनों चीजों का सॉल्यूशन एक मशीन के अंदर लेके आए हैं। ये है 320 वोल्ट की सैंडर। इसकी मदद से आप किसी भी तरह का रेगमार्क का आपका रोल है उसको कटिंग करके आप इसमें लगा सकते हैं और अपने काम को स्मूथ बना सकते हैं। स्क्वायर होने की वजह से ये कॉर्नर तक पहुंचती है, साथ में वाइब्रेशन के साथ चलती है, डेंजर नहीं है, लाइट वेट है, आप वॉल पे या किसी भी तरीके से आसानी से इससे काम कर सकते हैं। तो हमारी इस मशीन को मंगवाने के लिए आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, वेबसाइट पर विजिट करके भी मंगवा सकते हैं। कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं कि आपको हमारी मशीन कैसी लगी। धन्यवाद।